इंडिया में हर साल बाढ़ आती है और असम जैसे राज्य डूब जाते हैं। लेकिन बाढ़ तो जापान में भी आती है, फिर वहां वैसा क्यों नहीं होता? देखो, बात है 1991 की, जब जापान में भयानक बाढ़ आई थी और लगभग 30,000 से ज्यादा घर बर्बाद हो गए थे। इस तबाही के बाद बनना शुरू होता है दुनिया का सबसे बड़ा अंडरग्राउंड फ्लड कंट्रोल सिस्टम, जो 2006 में कंप्लीट हुआ। ये सिस्टम टोक्यो की जमीन से 50 मीटर नीचे बना हुआ है, जिसमें 5 बड़े बड़े विशाल टैंक हैं और इन टैंकों को लंबी सुरंग से जोड़ा गया है। इसी में बाढ़ का पानी स्टोर होता है और बाढ़ खत्म होने के बाद पानी को सेफ्टी नदियों में छोड़ दिया जाता है। इस मेगा स्ट्रक्चर से जापान तो पूरी तरीके से सेफ है, लेकिन देखना ये है कि इंडिया इस टेक्निक को कब अपनाती है और असम जैसे राज्यों को डूबने से कब बचाती है।